आज हम बनाने जा रहे हैं डेनन का एम्पलीफायर, जिसका मॉडल नंबर आप देख सकते हैं AVR X1200W। ये पीस नो साउंड फॉल्ट के लिए आया है और इसकी बोर्ड की कंडीशन जो है काफ़ी बेहतर है। कई कई जगहों पे है, लेकिन इतना भी नहीं है कि दिक्कत दे, परेशानी दे। बहुत ही अच्छी कंडीशन में है, साफ़ सुथरा है। चलिए देखते हैं क्या दिक्कत है। नो साउंड में है तो उसके लिए हमें क्या करना चाहिए। इसके अंदर हमने एक चीज़ नोटिस की है, बहुत सारे टेस्टिंग के बाद ये जो है अपना हर एक जितने भी जगह पे आप देख रहे हो, ये 5 और एक यहाँ पर 6 रेगुलेटर का इस्तेमाल किया गया है। इन सभी में तो वोल्टेज ठीक है, जितना लिखा हुआ है उतना है, लेकिन अपना एक जो है सप्लाई मिसिंग है और वो ये है 3.3 D 3.3। ये यहाँ पे इतना होना चाहिए लेकिन है नहीं। हमने अलग से इसमें रेगुलेटर बोर्ड का भी इस्तेमाल किया है, इसके बावजूद भी यहाँ 3.3 नहीं आया है। और ये पॉइंट जो है शॉर्ट भी नहीं दिखा रहा है। D 3.3 कहीं ना कहीं आगे चल कर के ये शॉर्ट हो रहा है। क्या दिक्कत है इसको हम समझेंगे। 3.3 सप्लाई कहाँ कहाँ जाती है और ये क्यों। ये है अपना वो सप्लाई D 3.3 और ये डायग्राम की सहायता से हम इसकी पूरी जांच करेंगे। ये D 3.3 नेट 3.3 को भी जाता है और वो 3.3 DV 3.3 यहाँ पर भी जाता है ये। उसके बाद DA 3.3 यहाँ पे भी जाता है। देखते हैं क्या दिक्कत है। कोई ना कोई दूसरा एक ये है CEC 3.3, यहाँ पर भी जाता है। कहीं ना कहीं कुछ तो भी शॉर्ट है, जिसकी वजह से 3.3 सप्लाई जो है ड्रॉप हो रही है। तो इसको हम जांच करेंगे कहाँ पे दिक्कत है। ये जो आप देख रहे हैं आईसी है एक 6 पिन की Q7416। ये आईसी शॉर्ट है। अब Q7416 ये आईसी शॉर्ट है। ये है वो आईसी और इसके 1 2 5 6 ये पिन कॉमन है और ये जाती है लाइन CEC 3.3 वोल्ट। क्या ये आईसी शॉर्ट है या आगे कहीं जहाँ भी जाती है वो उस जगह शॉर्ट है, इसको हम चेक करेंगे। उसको देखते हैं कहाँ पे शॉर्टिंग है, इसका हम पता करते हैं। मैंने यहाँ की जो है Q1716 इसको निकाल के रखा है यहाँ पर, और निकालने के बाद भी ये शॉर्ट दिखा रहा है यहाँ पर। इसका मतलब ये हुआ कि अपना ये जो आईसी है
वो आईसी ख़राब नहीं है। आगे जो ये लाइन जिस भी जगह जाती है वहाँ पे कुछ दिक्कत है, शॉर्टिंग है, उसे हम देखेंगे। और CEC 3.3 वोल्ट जो है अपना यहाँ पर है, आप देख सकते हैं CEC 3.3 वोल्ट। और ये जो है जाती है इस आईसी को, ये आईसी कहाँ लगी है इसको हम देखेंगे। यहाँ पे छोटे छोटे पीएफ लगे हुए हैं, क्या इनमें से कोई ख़राब है या ये आईसी ही ख़राब है, इसकी हम जांच करेंगे। इसका हमने मेन बोर्ड निकाल रखा है, DSP कॉम HDMI। और ऊपर से तो हमें कहीं पे भी ऐसा कुछ शॉर्टिंग दिखा नहीं, जैसा कि हमने बताया था। यहाँ पर 3.3 CEC 3.3 वोल्ट उस ट्रैक में शॉर्टिंग है, और वो शॉर्टिंग हमें ऊपर से तो दिखी नहीं, तो हमने इसको निकाला है। पीछे भी कुछ पार्ट्स लगे हैं, क्या उनमें कोई शॉर्टिंग है, इसकी हम जांच करेंगे। इसका हमने बहुत निरीक्षण किया है, उसमें हमने क्या पाया है मैं आपको बताता हूँ। CEC 3.3 वोल्ट से संबंधित जितने भी आप देख सकते हैं यहाँ पर, यहाँ से हमने कॉइल्स ओपन किए हैं। जो कि CEC 3.3 से संबंधित थे। यहाँ पर हमने एक कॉइल ओपन किया है, उसके बाद यहाँ पर हमने ओपन किया है, आप देख सकते हैं। पीछे के हिस्से में हम आएंगे तो यहाँ पर आप देख सकते हैं किस लाइनिंग में शॉर्ट है, ये जानने के लिए हमने इन सभी कॉइलों को जो CEC 3.3 से संबंधित थे उन सभी को हमने ओपन करके रखा हुआ है। और शॉर्टिंग हमें कहाँ मिली ये भी मैं आपको बताता हूँ। जिस सेक्शन में हमने शॉर्टिंग मिली है वो ये है, ये लाइन आप देख सकते हैं, इस तरफ नहीं है, इस तरफ के हिस्से में है। जो हिस्सा आईसी की तरफ जा रहा है तो अब तक की किए गए जांच में हमने ये पाया है कि ये जो आईसी है ये आईसी शॉर्ट है। इस आईसी को हम निकालेंगे और जितने भी हमने कॉइल्स निकाले हैं उन सभी को वापस से रिसोल्डर करेंगे, उसके बाद फिर देखेंगे। चलिए हम सबसे पहले इस आईसी को निकालेंगे।
जैसा कि आप देख सकते हैं हमने इस आईसी को निकाला है और अब जो है हम चेक करेंगे जो शॉर्टिंग पहले दिखा रही थी लाइन, क्या वो अभी भी शॉर्टिंग में है। ये जो लाइन थी अपनी शॉर्ट थी, यहाँ पर कॉइल लगा हुआ था और आप देख सकते हैं किसी भी तरह की कोई भी शॉर्टिंग नहीं है। ये आईसी जो है अपनी शॉर्ट है। अब हम इसमें दूसरी आईसी फिट करेंगे। जैसा कि आप देख सकते हैं मैंने HDMI आईसी को चेंज किया है और ये है वो पुरानी वाली आईसी इधर है और नई आईसी हमने फिट की है। अब जो है हम इसमें जो अपना शॉर्टिंग था पहले जो दिखा रहा था उसे एक बार चेक करेंगे। शॉर्टिंग नहीं दिखा रहा है, इसका मतलब ये कंफर्म हो गया कि अपना जो है आईसी ही ख़राब थी। अब हम इसके जितने भी छोटे छोटे कॉइल्स हमने निकाल रखे हैं उसको हम फिट कर देंगे एज इट इज़ जैसा पहले था। ऑफ द मंथ ओनली ऑन रेडियो सिटी। मैं हर जगह यही बात बोलता हूँ कि म्यूजिक जो आर्ट है ना वो 99% इंजीनियर अपना ना अपना सेटिस्फाइड बनाएगी नहीं होगा, ठीक है। और करोड़ों रुपए भी लगा लो अगर लोग और कहीं मिलेंगे और लोगों की लाइफ ऑल चैनल वर्किंग गुड, एवरीथिंग वर्किंग गुड। हमने इसमें HDMI लगाया है, टीवी से कनेक्ट भी कर रखा है। फाइनली ये वर्किंग गुड हो गया है अपना पीस और इसमें HDMI IC फॉल्टी था। जो CEC 3.3 वोल्ट मिसिंग थी उसकी हम थोड़ी चर्चा करेंगे। ये थी वो आईसी, ये सप्लाई शॉर्ट थी। बाकी जो सप्लाइयाँ हैं वो तो सब यहाँ पर लिखी हुई है, जितनी है उतनी आनी चाहिए। अब हम इसको फिट करेंगे, रेडी फॉर डिलीवरी है ये।